Or if I do, my mama will say, did you ever see a cat? वेलकम टू गज़ल गाइस। उम्मीद करता हूँ आप लोग ठीक ठाक होंगे। मैं भी ठीक ठाक हूँ और रमज़ान के रोज़े भी सही जा रहे होंगे। एंड पे आ गए, जस्ट 2 मिनट रहेगी, वो भी निकल जाएगी। लेकिन दुख भी लगता है कि जब आप एक रूटीन से यूज्ड टू हो जाते हो तो उसके बाद वो रूटीन ख़त्म हो जाती है। तो गाइस बेसिकली मुझे ताना मारा गया है। आई गॉट टॉन्टेड बाय माई फैमिली because you can't cook, you can't make any iftari for us. It's very easy to get iftari from outside और ऑर्डर कर लो कोई चीज़, वो बहुत आसान है। और आपके भाई से ये ताना बर्दाश्त नहीं हुआ, बिल्कुल भी नहीं हुआ। तो मैंने आज सोचा कि मैं अपने घर वालों को अपने हाथों से इफ्तारी खिलाऊंगा। एक डिफरेंट किस्म का व्लॉग है। मे बी यू विल एंजॉय दैट। लेट्स गो। आई नीड टू बाय सम स्टफ for Aftari, so let's go there. Bye. I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was... Guys, everything sorted. Now to the kitchen. So guys, short time. और जैसा कि आपको पता है कि मैं अपने घर वालों के लिए कुछ ना कुछ बनाना चाह रहा हूँ आज, क्योंकि उन्होंने मेरे साथ मेरे ऊपर बहुत बड़ा इल्ज़ाम लगाया है कि यू कांट डू एनीथिंग यासर उस्मान। तो look at the pasta, soya sauce, vinegar and mirch, green chili, like different spices here, or tomatoes. I'm making it. And I'm doing pasta and I'm doing mint margarita after that and fruit chaat. तो गाइस मैं इसका पेस्ट बना रहा हूँ अभी। इस सबको टमाटोस को इसमें डाल के इन सब का पेस्ट बनेगा। Guys, I burnt the stove और इसमें मैं अनियंस, देखो ये भी दिन आने थे और मुझे रेस्ट भी देनी पड़ी थी लोगों को। Cameraman, come closer and get picture. This is my effort. First time in my life I'm doing this for my family. इसमें थोड़ा सा ये ऑयल जो मैं लाया था, कोई देसी ऑयल लेंगे 2 बड़ी डालडा के, ये मैं डाल के इसको हल्की आंच में इसको इसका कलर चेंज होने तक इन अनियंस का इस पे रखना है। ओके ओके, कलर चेंज हो गया थोड़ा सा अनियंस का, तो आई विल पुट चिकन इन हांडी और ये पेस्ट गार्लिक पेस्ट है ये जो मैंने डाला है। चले अब इसको स्टर करें फिर से। Down by the bay with the pumpkin grow, back to my home I did not go. Or if I do, my mama will say, did you ever see Ali dancing with Wali down by the bay, down by the bay, with a pumpkin grow, back to my home I did not go.
Or if I do, my mama will say, did you ever see a cat dancing with a rat? Don't buy the bait, don't buy the bait. तो guys, ये हमने मिक्स कर लिया है चिकन को आप अनियन के साथ और ऑयल के साथ, और ये फ्राई भी हो चुका है, ठीक है। नाउ वी आर गोइंग टू मिक्स ग्रीन चिली, और ये कुटी मिर्च है, और ये मिक्स हर्ब है, ठीक है। ये आगे ज़ीरा और आगे ये नमक और ये चीनी, ठीक है। एक एक करके ये हम लोग मिक्स करेंगे। फिर इसको स्टर करते हैं। गाइस लुक एट मी, इधर भी देखा करो, इधर पसीना। और तो बिग रिस्पेक्ट फॉर यू पीपल, seriously, it's not easy work. Someone is guiding me by the book. मैं बुक से तलाश करके मैं करवा रहा हूँ, ये कर रहा हूँ सब कुछ। I'm not expert in food, but I'm trying my best. Hope फैमिली पसंद करे। तो गाइस ये स्टर करने के बाद जो टोमेटो हमने ये किया था, मैश किया था, इसको हम लोग लास्ट ड्रॉप ऑफ ब्लड फिर इसको स्टर करेंगे। गाइस देखें कलर थोड़ा इज गेटिंग रेडिश। मैं फर्स्ट टाइम ऐसे देख रहा हूँ कि खाना ऐसे रेड भी होता है, ऐसे बनता है। देखा था खा जाऊँ सारा, लेकिन रोज़ा है, रोज़ा क्या करें। हाय रोज़ा है, रोज़ा। तो गाइस इसके अंदर थोड़ा टेस्ट डेवलप करने के लिए वी गॉट पेपरिका हियर, वी गॉट ऑरिगेनो हियर, वी बोथ विल मिक्स हियर पेपरिका एंड ऑरिगेनो फॉर गुड टेस्ट। और आपको ये ज़्यादा चलूँ इसकी फिल ये paprika powder, oregano powder. Whenever you want to buy, this is the label, especially for guys, chade, kaware. और then वो meanwhile chicken बन रहा है, pasta, and we are putting soya sauce, white vinegar, और जो कि हमने यहाँ पे already इस पे रखा हुआ है vinegar, but this is soya sauce, and this is ketchup, yeah. And we're putting them one by one. Bismillahirrahmanirrahim. Kalma shahadat. Ashhadu an la ilaha illallah. This is white vinegar. Put it there. This is soya sauce for extra taste, and we are going again to stir. This piece of cake खाना बनाना, you know that. Meanwhile वो जब वो सब बन रहा कुक हो रहा है चिकन वाला, ये पास्ता के लिए पानी रखा गया है, और ये हम लोग जब तक ये बॉईल होएगा तो उसके अंदर हम लोग फिर we'll put this pasta in. See you after that. तो गाइस पानी बॉईल हो रहा है, जैसे कि आप देख रहे हो bubbles on the water. So we'll put this pasta in it slowly but surely, slowly and surely. हाँ ये छींके पड़ रहे हैं मुझे क्योंकि मैं एमेच्योर हूँ। Not a single bit. So we will stir this one like we stirred that one. और जब तक ये बनता है थोड़ा सा ये मेल्ट होता है, थोड़ा सा ये क्या कहते हैं नरम होता है,
तो आई विल शो यू गाइस, इट्स बीन 10 मिनट्स नाउ। तो चेक करते हैं। अब ये हो चुका है, बहुत नरम हो चुका है ये। तो इसको स्टेन करते हैं हम लोग डिफरेंट बर्तन में। तो देखिएगा गाइस, जो हमने पास्ता तैयार किया था और यहाँ पे हमने चिकन के साथ इसका सॉस सारा तैयार किया। एंड वी आर गोइंग टू मिक्स इट। और इसको फिर हम हल्की आंच पे 5 मिनट तक हमें इसको स्टर करना है, ऐसे ऐसे। तो मीनवाइल मैं ये करता हूँ, आप इंजॉय करो। So guys, I'm making fruit chaat, and for that I'm cutting bananas, and we got apples here and melon, and hopefully like pasta it will be okay. It's my first attempt for everything. Wish for me and never say it again, because I don't want to do it again. It's the first and last time. Bye. So guys, after Kilas, I'm peeling off apple, which is most difficult work. Guys, after this bananas and apple, now it's time for melons, and it would be one of the favorite fruit, melon. So I will mix this melon with the chaat, and then I will show you guys. See you after that. So guys, इसके अंदर हमने 3 टेबलस्पून चीनी और इसके अंदर ये हम लोग क्रीम, डेयरी क्रीम ये डालेंगे। तो इसको स्टर करेंगे सारा। Fun, isn't it? Guys, जो हमने क्रीम बनाई थी, ये look at that cream, इसके अंदर हम लोग ये दही को ऐड करेंगे और फिर इसको भी हम लोग अच्छे तरीके से स्टर कर देंगे। Take my picture. So guys, ये काली मिर्चें छोटा स्पून है, और ये जो मैंने बनाया था सारा फ्रूट मिक्स किया था, इसके अंदर ऊपर काली मिर्चें डाल के, ठीक है। इसके ऊपर ये सारा जो मैंने लिक्विड बनाया था सबका मिक्स, ये मैं इसके ऊपर सारा पोर कर रहा हूँ। Guys, now after pouring it, we will mix it. तो मिक्स करने के बाद ये रेडी हो जाएगा। तो see you after that. This is cream, everything mixed, और ये बन चुका है। और इसको अब फ्रिज में डाल देंगे ठंडा होने के लिए, ताकि अफ्तार के टाइम पे इसको खा सकें सही तरीके से। बाय द वे गाइस, भूख मर गई, सीरियसली भूख मर गई।
बना के ही देख के ही भूख ख़त्म हो जाती है, कोई नहीं खाना, दिल ही नहीं है। वेलकम बैक गाइस, एज खाना भी तैयार और वो जो है फ्रूट सैलड वो भी तैयार। अब बात आती है ड्रिंक की। सो आई विल गिव यू अ स्पेशल ड्रिंक टुडे, दैट वुड बी मिंट मार्गरीटा। मिंट मार्गरीटा के लिए हमको ये इंग्रेडिएंट चाहिए, जैसे मिंट, पुदीना, चीनी, नमक, वाइट नमक, काला नमक और ये लाइम और बर्फ़ और स्प्राइट। इसमें हम सबसे पहले लाइम डालेंगे, ये 4 टेबलस्पून इसके अंदर डाले गए हैं ऑलरेडी, तो ये हमने डाल दिया इसके अंदर। इसके बाद ये सारा पुदीना, ये जो मिंट है ये इसके अंदर। ये कोई एक चीज़ भी इसको कामयाब नहीं बना सकती, इन सब चीज़ों की ज़रूरत है। इस तरीके से चीनी 4 या 5 कर लो टेबलस्पून। चार या 5 टेबलस्पून में डाल दिए। ये जो है वाइट नमक है, ये थोड़ा सा हस्बे तौफीक बट थोड़ा सा कम, लाइक ये डाल के ये थोड़ा सा हल्का सा डालना। ये छोटी सी चुटकी सी समझ ले डालते हैं। और ये ब्लैक वाला ये भर के थोड़ा सा ज़्यादा। गाइस बड़ी हिम्मत की बात है यार, बड़ी हिम्मत की बात है सीरियसली। मुझे तो सिर्फ और सिर्फ पानी चाहिए और कुछ भी नहीं चाहिए। आई एम नॉट फैंसी फॉर ईटिंग। अब हम डाल रहे हैं स्प्राइट। अभी ये ऊपर फोम है इसका, तो जब ये बैठती है तो थोड़ा सा और। तो जिस क्वांटिटी में आपने स्प्राइट को डालना है, द रेस्ट ऑफ द आइस बेबी। यहाँ पे तो नेमत है आइस गर्मियों में। और ये हमने, तो मेरे सज्जनों मित्रों, हमने इसको करना है ग्रैंड फिनाले। तो ये मिंट मार्गरीटा तैयार हो चुका है और ये रेडी टू सर्व है। बट मिलते हैं आपको अफ्तारी टाइम पे। दैट वुड बी माई एंड ऑफ माई व्लॉग एंड आई विल शो यू व्हाट आई मेड। बाय। सो गाइस, दिस इज ऑल कुक्ड बाय मी। दिस इज पास्ता एंड fruit chaat. Roux Afza, of course, it's easy, and mint margarita. So first time in my life I did it for my family. I hope they will enjoy that. So let me finish my vlog here, and Allah Ta'ala आपको आपका हामी नासिर हो, और don't forget to subscribe my channel and hit the like button. Bye.